सो हाय एवरीवन, दिस इज मी आशीष फ्रॉम की मासी 2.0। तो आज की वीडियो जो है वो बहुत खतरनाक होने वाली है, क्योंकि आज के टेस्ट में मैं करके दिखाने वाला हूँ एफर्टलेस टाइपिंग, द मोस्ट एफर्टलेस टाइपिंग, वो भी ऐसे छोटे मोटे एग्जाम के लिए नहीं भाई। बॉम्बे हाई कोर्ट पूरे यूट्यूब पे कोई नहीं करता, सिर्फ की मासी 2.0 को छोड़ के कोई भी नहीं करता। स्पीच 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 यही चलती रहती है, लेकिन मैं स्पीच नहीं देता। मेरा काम है कि एफर्टलेस टाइपिंग करके दिखाऊं और आपको कॉन्फिडेंस दूं और आपको मोटिवेशन दूं। लेकिन एक और इम्पोर्टेंट चीज होने वाली है, और वो क्या है कि मैं आपको बताऊंगा कट ऑफ के बारे में। मैंने पूरी रिसर्च करी है, 2-3 दिन से मैंने फुल रिसर्च करी है और मुझे पता चल चुका है कि कितनी कट ऑफ जाने वाली है। मतलब मेरा अनुमान है, पता पता तो किसी को भी नहीं है भाई, ठीक है। मुझे नहीं पता, आपको नहीं पता, किसी को भी नहीं पता, लेकिन मैंने एक ग्राफ प्रिपेयर की है जिस ग्राफ से मुझे पूरा डिटेल पता चल चुकी है कि कितनी कट ऑफ रहने वाली है, कितने बच्चों को प्रिपरेशन करनी चाहिए और कितने लोगों को दूसरे एग्जाम की प्रिपरेशन करने लग जानी चाहिए। सब बताऊंगा मैं आपको। लेकिन एक सबसे इम्पोर्टेंट, इससे भी इम्पोर्टेंट चीज, मैं आपको एक स्टोरी सुनाऊंगा आज। यस, मैं आपको स्टोरी सुनाऊंगा कछुए की और खरगोश की। इससे आपको देखना कितना कुछ सीखने को मिलेगा और 100% वीडियो से आपको इंप्रूवमेंट मिलेगी टाइपिंग में। मतलब टाइपिंग से रिलेट करके बताऊंगा मैं ये स्टोरी आपको। तो चलो स्टार्ट करें फिर एक टाइपिंग टेस्ट एफर्टलेस टाइपिंग के साथ। लेकिन एरर 10 से कम रखनी है, 10 से कम की एरर होनी चाहिए, ठीक है। और मार्क्स 15+ होने चाहिए, एफर्टलेस टाइपिंग होनी चाहिए। और ये जो हमारा टेस्ट है 9 मिनट के अंदर कंप्लीट होना चाहिए या फिर 9 मिनट से थोड़ा सा पहले। आओ चलो स्टार्ट करें फिर अपना एफर्टलेस टाइपिंग का टेस्ट। चलो फिर स्टार्ट करते हैं अपना टेस्ट। सबसे पहले हम जाएंगे लाइव टेस्ट पे, इसके बाद BHC क्लर्क। कोई रैंडम पैसेज सिलेक्ट कर लेते हैं, जैसे एक बढ़िया सा नंबर सिलेक्ट करते हैं, जैसे 100। पैसेज नंबर 100 चूज करते हैं। ये रहा पैसेज नंबर 100, इस पर क्लिक करो। बैक स्पेस जैसे कि आपको पता है डिसेबल रहने वाला है तो डिसेबल कर देते हैं इसको। टेस्ट ड्यूरेशन 10 मिनट्स का रहने वाला है तो 10 मिनट्स का कर लो। सोर्स पैसेज को हाइड कर दो। करेंगे स्टार्ट द काउंट ऑफ 3, 2, 1 एंड स्टार्ट।
चलो भाई सबमिट करें। ये हमारा सबमिट हो चुका है टेस्ट। कितनी मिस्टेक्स है देखते हैं। टोटल इसमें जो एरर है वो है 7 की एरर। पैसेज जो था वो 400 वर्ड्स का था, हमने जो टाइप करे 401, मतलब एक वर्ड एक्स्ट्रा टाइप कर दिया भाई। हमने कितना टाइम लगाया इसमें, 8 मिनट 40 सेकेंड। कितनी मिस स्पेलिंग है, 7 मिस स्पेलिंग है। ग्रॉस स्पीड आई हमारी 46.36 वर्ड पर मिनट। एक्यूरेसी हमारी आई है 98%। मार्क्स डिडक्टेड, कितने डिडक्ट हो चुके हैं भाई, 1.75 डिडक्ट हो चुके हैं। क्वालिफाइंग मार्क्स मतलब 10 मार्क्स चाहिए अगर हमें पास होना है तो। 400 वर्ड्स हमने टाइप करे, करेक्ट वर्ड्स जिसमें से है 401 हमने टाइप करे थे और जिसमें से करेक्ट है वो है 394। टोटल 7 एरर जैसे कि हमने यहीं पे पढ़ा था। ओमिशन एक भी नहीं हुआ हमारा। नेट स्पीड हमारी है 45.55 वर्ड पर मिनट। फाइनल मार्क्स हमारे आ चुके हैं 18 मार्क्स 20 में से। और फाइनल स्टेटस हमारा हो चुका है पास। कौन कौन सी मिस्टेक है देख लेते हैं। ये 2 था, ये मिस्टेक हो चुकी है हमारी। चैलेंज की मिस्टेक हो चुकी है। फॉर्म था, फ्रॉम कर दिया, ये मिस्टेक हो चुकी है। ऑपरेशन था, ये पी एक्स्ट्रा हो चुका है। सेंटर स्पेलिंग मिस्टेक हो चुकी है। एनहेंस्ड की जगह बी की जगह सी आ चुका है। और इंश्योरिंग की जगह आर की जगह एस आ चुका है। तो ये मिस्टेक हो चुकी है हमारी। चलो इसको सेव कर लेते फिर। तो ये किया हमने एफर्टलेस टाइपिंग का टेस्ट, और जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था सब कुछ इसमें हमने यूज कर लिया है। इसके अंदर जो जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था सब कुछ हो चुकी है। तो हमारा पहला पार्ट 1 कंप्लीट हो चुका है। पार्ट 2 की बात करते हैं, कट ऑफ की बात करते हैं। भाई कट ऑफ जब भी इसकी बात आती है तो भाई बहुत सारे लोग ये कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई कितनी कट ऑफ रहनी चाहिए, क्या हमें प्रिपरेशन करनी चाहिए बॉम्बे हाई कोर्ट के टाइपिंग के लिए या नहीं, क्वालिफाई हो जाएंगे या नहीं। आज है 29 जून। यस, आज का डेट सबको याद रहने वाली है क्योंकि आज आने वाला है हमारे बॉम्बे हाई कोर्ट वालों का रिजल्ट। आज पता चल जाएगा किसको टाइपिंग टेस्ट की प्रिपरेशन करनी चाहिए और किसको नहीं करनी चाहिए, सब कुछ। तो मैंने 2 ग्राफ प्रिपेयर करे जिसको रीड करके मैं आपको ये बताऊंगा कि कितनी कट ऑफ रहने वाली है अगर आज रिजल्ट आएगा तो, जो कि 100% आज मुझे लग रहा है कि आ ही जाएगा रात से पहले। ठीक है, तो सबसे पहले आप ये बात करते हैं, छोटी छोटी चीज़ों की बात करते हैं जिससे हम आपको बता सके कि कितने ज़्यादा चांसेस है कट ऑफ की इतनी रह सकती है। सबसे पहले हम बात करते हैं कितनी ब्रांचेस है। अगर आपको ये भी नहीं पता, आप प्रिपरेशन करो बॉम्बे हाई कोर्ट और आपको इतना भी नहीं पता कि कितने ब्रांचेस है, तो मैं आपको बता दूं कि कितने ब्रांचेस है। ठीक है, जैसे ग्राफ मैंने प्रिपेयर किया है, इन तीनों ग्राफ में मैंने ये बनाया है। सबसे पहले मैंने ब्रांच के नेम लिखे, तो पहले ब्रांच का नाम है हमारा नागपुर, दूसरा हमारा है बॉम्बे ब्रांच, और तीसरा है हमारा छत्रपति संभाजी नगर। ये 3 ब्रांच हमारे है, जैसे कि आप सभी को पता है। अगर नहीं पता तो नोट डाउन कर लो, ये 3 ब्रांच है। तो वैकेंसी आप सभी को पता है कि अगर हम तीनों ब्रांच को कंपेयर करें तो ये खाली एक यही ब्रांच है बॉम्बे हाई कोर्ट। ठीक है, बॉम्बे की ब्रांच जिसमें बहुत ज्यादा वैकेंसी निकल चुकी है। जैसे कि मेरे पास ही इतने ज्यादा स्टूडेंट्स हो चुके हैं, डेली लोगों के कॉल आते रहते, सर मुझे प्रिपरेशन करनी है टाइपिंग टेस्ट के लिए, टाइपिंग स्किल के लिए। ठीक है, बॉम्बे हाई कोर्ट के लिए। तो इसमें बहुत ज्यादा वैकेंसी आ गई थी भाई इस बार, मतलब भाई भर भर के लोग आ रहे हैं, भर भर के बॉम्बे से बहुत ज्यादा वैकेंसी निकाल दी थी इन्होंने। तो कट ऑफ की मैं बात करूं तो नागपुर के लिए और संभाजी छत्रपति संभाजी नगर के लिए अगर मैं बात करूं, ये 2 ब्रांच ऐसी हमारी रहने वाली है, नागपुर और छत्रपति संभाजी नगर, जो कि 65 प्लस हमारी कट ऑफ रहने वाली है। जहां तक मेरे
ग्राफ बता रहा है। बाकी आपको आज पता ही चल जाएगा कितनी रहने वाली है, लेकिन मैंने जो ग्राफ प्रिपेयर करा है पूरी डिटेलिंग के साथ प्रिपेयर किया है। तो इसमें ये पता चल रहा है कि 65 प्लस अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं प्री में तो आप प्रिपरेशन आपको करनी चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर इससे कम है, 65 से कम आ रहे हैं आपके मार्क्स, तो निराश मत हो भाई, अभी रिजल्ट बाकी है। क्या पता गेम पलट जाए और 60 वाला भी क्वालिफाई हो जाए टाइपिंग स्किल के लिए। तो भाई निराश होने वाली बात नहीं है। ये मैंने पूरा अनुमान लगाया, पूरा ग्राफ मैंने प्रिपेयर किया है, जो पूरा चार्ट मुझे दिख रहा है सब कुछ A to Z इसमें मेंशन है, ब्रांच कौन सी A to Z सब कुछ, उसी को रीड करके मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। और अगर हम बात करें बॉम्बे के लिए, अगर बॉम्बे ब्रांच से हो आप, तो अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं 60 प्लस, मतलब 60, 61, 62, अगर 60 से ऊपर आ रहे हैं तो भाई आपके चांसेस बहुत हाई हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा हाई हो जाएंगे। तो आप तो भाई लगी जाओ, ठीक है। लेकिन अभी भी एक बात बोल रहा हूँ मैं, फिर भी अगर आपके 60 से थोड़े से कम आ रहे हैं, 55 से ऊपर आ रहे हैं लेकिन 60 से नीचे आ रहे हैं, तो निराश होने वाली बात नहीं है भाई। क्या पता गेम पलट जाए। गवर्नमेंट एग्जाम में यही चीज़ है कि भाई गेम कभी भी पलट सकता है, तो निराश होने वाली बात नहीं है। प्रिपरेशन आप भी करो, जिसके 60 से कम है, जिसके 60 से ज़्यादा है वो भी प्रिपरेशन करो। तो ये हो गई हमारी कट ऑफ की बात। दोबारा से आपको क्लियर कर देता हूँ कितनी कट ऑफ। नागपुर ब्रांच के लिए 65 प्लस, छत्रपति संभाजी नगर के लिए 65 प्लस रहने वाली है। लेकिन अगर बॉम्बे की अगर मैं बात करूँ, बॉम्बे ब्रांच के लिए, तो इसमें 60 प्लस रहने वाली है। प्रिपरेशन में लग जाओ। ये हो गई हमारी कट ऑफ की बात। हमारे पार्ट 1 कंप्लीट हो गए, जिसमें हमने टेस्ट करके दिखाया एफर्टलेस टाइपिंग के साथ 18 मार्क्स हमारे आए। दूसरे में हमने क्या किया, कट ऑफ की बात करी। और थर्ड, जो सबसे मेरा फेवरेट काम है, वो है आपको समझाना, एग्जाम्पल देके आपको समझाना कि भाई टाइपिंग किस लिए जरूरी है और क्या करना चाहिए टाइपिंग में। सिर्फ मैं आपको कुछ डिटेलिंग नहीं दूंगा, मैं आपको ये बताऊंगा स्टोरी के अकॉर्डिंग, आपको खुद समझना है और समझदार को इशारा काफी है। चलो आओ स्टार्ट हो जाए फिर हम। तो एक बार क्या होता है, कछुआ और खरगोश से पूछा जाता है भाई रेस लगनी है, क्या आप रेस लगाओगे आप दोनों आपस में? तो दोनों तैयार हो जाते हैं कि हाँ हम लगाएंगे, और दूसरा भी बोलता है कि हाँ हम लगाएंगे। तो दोनों की रेस लगने वाली है। अब भाई स्टोरी ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इसको मैं रिलेट करूंगा इस स्टोरी को हमारी टाइपिंग से, एफर्टलेस टाइपिंग से करूंगा, मैं टाइपिंग से बिल्कुल नहीं करूंगा भाई। देयर इज अ बिग डिफरेंस बिटवीन टाइपिंग एंड एफर्टलेस टाइपिंग। मैं जो इसको कंपेयर करने वाला हूँ, जो रिलेट करने वाला हूँ, वो टाइपिंग से बिल्कुल नहीं करने वाला, क्योंकि दुनिया को नहीं पता टाइपिंग क्या होती है। मैं आपको बताऊंगा कि एफर्टलेस टाइपिंग क्या होती है, उससे मैं आपको बताने वाला हूँ, जिससे आप स्पीड 70 की ला सकते हो, 80 की, जितनी मर्जी स्पीड ला सकते हो, उससे रिलेट करूंगा। तो भैया जी पूछा गया खरगोश से और कछुए से कि रेस लगाओगे, दोनों तैयार हो जाते हैं। स्टार्ट होती है रेस, 3, 2, 1, और दोनों स्टार्ट हो जाते हैं। भाई हमारा जो खरगोश भैया है वो तेज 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 भागने लगते हैं, भाग रहा है हमारा खरगोश। लेकिन कछुआ जो है वो ऐसे चल रहा है भाई। कछुआ कछुआ है तो कछुए की चाल ही चलेगा ना। लेकिन हमारा जो भाई खरगोश है भैया, वो है बहुत तेज, वो ऐसे चल रहा है ऐसे। ये है खरगोश, ये है कछुआ, दोनों में डिफरेंस देख रहे हो? ध्यान से सुनना, कंपेयर कर रहे हैं हम टाइपिंग को इससे, ठीक है। तो खरगोश तो भैया बहुत आगे निकल गया, वो इतनी आगे निकल गया, फिर उसने पीछे मुड़ के देखा खरगोश ने, और पता चला कि भैया कछुआ तो दूर से दूर तक भी नहीं दिख रहा उसको। इतनी दूर तक ऐसे देखा उसने, ऐसे करके देखा, भाई दिखा ही नहीं हमारा कछुआ। तो उसने कहा भैया आ ही नहीं रहा है यार, ये क्या जीतेगा मुझसे, ये तो आधा डिस्टेंस भी कवर नहीं कर पाया, क्या जीतेगा ये कछुआ। तो उसने कहा कि चलो थोड़ा आराम करते हैं यार, इतने में तो भाई मैं तो 2 बार आ जाऊंगा, 3 बार आ जाऊंगा, ये तो भैया मेरे को लगता है कि ये तो 10 दिन में भी नहीं पहुंच पाएगा। तो उसने मजाक उड़ाया, खिल्ली उड़ाई, किसकी? कछुए की। तो सो गया वो थोड़ी देर, उसने सोचा अरे आएगा, आराम से भागेंगे, जब आ जाएगा तो देख लेंगे, वैसे आने तो वाला तो है नहीं। तो वो सो गया आराम से। उसने कहा कि भाई थोड़ा आराम कर लिया जाए, आराम फरमा लिया जाए। उसके बाद क्या हो गया, जो हमारा खरगोश है वो सो गया, लेकिन हमारा जो कछुआ भैया है वो अभी भी चले जा रहा है कंटिन्यूअसली, टक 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 टक। कुछ याद आ रहा है टक टक से? अगर मेरे चैनल पे नए हो तो आपको शायद समझ में ना आए, लेकिन अगर मेरे चैनल पे पुराने हो तो टक टक टाइपिंग सुनी होगी आपने, जो एफर्टलेस टाइपिंग मानी जाती है। इसमें टक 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 की आवाज आती है। तो क्या कर रहा है कछुआ, ऐसे ही चले जा रहा है, टक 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 करके चले जा रहा है, अभी भी चला जा रहा है कंटिन्यूसली, ना सोया ना बैठा ना खाया ना पिया, बस चले जा रहा है कंटिन्यूसली, टक टक, स्लो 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 स्लो। खरगोश सो गया। भाई थोड़ी देर बाद क्या होता है,
हमारे पास सिर्फ 1 मिनट बचने वाला है और देखते हैं रेस कौन जीतता है। वो अभी भी सो रहा है हमारा खरगोश आराम से कि क्या पहुंचेगा ये कछुआ, और कछुआ अभी भी चले जा रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है। अब 10 सेकंड बचे हैं। ये हमारा कछुआ अभी भी चले जा रहा है, और पहुंच गया हमारा कछुआ। भैया कछुआ जीत गया। क्यों जीत गया? सोचा आपने कभी? ये स्टोरी आपने बचपन में सुनी होगी, लेकिन आपने कभी सोचा कि क्यों जीता? कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी चेंजेस द गेम। पूरा गेम चेंज कर देता है कंसिस्टेंसी। अगर आप मोटिवेशन ढूंढ रहे हो कहीं और, ठीक है, आपके अंदर कोई मोटिवेशन नहीं, फिर आप सोचो यार सर आलस आता है, मेरे को जिम जाने में आलस आता है, मेरे टाइपिंग करने में आलस आता है। आप मोटिवेशन ढूंढ रहे हो, आपको डेली नया नया मोटिवेशन ढूंढना पड़ेगा, डेली रिसर्च करनी पड़ेगी यूट्यूब पे, गूगल पे, वेर एवर यू वांट। उसमें क्या होगा? कंसिस्टेंसी नहीं है, क्योंकि आपकी कंसिस्टेंसी किस पे डिपेंड है? आपकी मोटिवेशन पे डिपेंड है कि जिस तरह से मोटिवेशन मिली तो मिली, नहीं मिली तो भैया हमारा दिन तो वेस्ट है ही, ठीक है। लेकिन अगर आप कंसिस्टेंट हो तो भैया अगर मोटिवेशन हो ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर आप कंटिन्यूसली करे जा रहे हो एक ही काम को, कल भी कर रहे हो, परसों भी कर रहे हो, तरसों भी कर रहे हो, ऐसे करते जा रहे हो कंटिन्यूसली, ये बिना सोचे कि मेरी स्पीड बढ़ रही है नहीं बढ़ रही, घट रही है नहीं घट रही, मेरा बैक स्पेस खराब हो रहा है, मेरी एरर खराब हो रही है, मेरा सब कुछ खराब हो रहा है, ये बिना सोचा आप करे जा रहे हो कंटिन्यूसली, तो आपकी स्पीड 100% बढ़ेगी। क्योंकि आप क्या कर रहे हो? आप मोटिवेशन नहीं ढूंढ रहे हो, आप कंसिस्टेंसी ढूंढ रहे हो। कंसिस्टेंसी प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। फर्क नहीं पड़ता टाइपिंग या कुछ भी कर रहे हो आप। तो स्टोरी से ये सीखने को मिलता है कि भागना जरूरी है, क्योंकि जो भागेगा वो थकेगा। मैं हमेशा हर वीडियो में बोलता हूँ कि अगर आप भाग रहे हो, ऐसे ऐसे टाइपिंग कर रहे हो, तो आप थकोगे, क्योंकि ऐसे ऐसे करते करते आप भाग रहे हो, रुकना भी पड़ेगा, फिर स्लो होना पड़ेगा, फिर भागना पड़ेगा, फिर स्लो होना पड़ेगा, फिर भागना पड़ेगा, स्लो होना पड़ेगा, भागना पड़ेगा, स्लो होना पड़ेगा। लेकिन अगर आप टक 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 यही टाइपिंग करके दिखाई है। ध्यान से देखना, जूम करके देखना, आज जो मैंने टेस्ट करके दिखाया आपको फर्स्ट पार्ट में, ठीक है, जूम करना उस कीबोर्ड को और देखना कि मैंने टक टक टाइपिंग कैसे करी है। तो ये स्टोरी अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और भर भर के शेयर करो। लेकिन उससे पहले आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, की मासी 2.0 के नाम से है। आप मेरा बैच भी ज्वाइन कर सकते हो। और आपको स्पीड नहीं आ रही है, आपकी एक्यूरेसी नहीं आ रही है, कौन से एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, फर्क नहीं पड़ता, आप ज्वाइन कर सकते हो की मासी 2.0 का फास्टेस्ट इंप्रूवमेंट कोर्स, या फिर एफर्टलेस टाइपिंग कोर्स के नाम से भी जाना जाता है भाई। आप ज्वाइन कर लो, 100% आपकी इंप्रूवमेंट मैं आपको गारंटी देता हूँ विद सेम, कि अगर आप सही तरह प्रैक्टिस करोगे घर पे, जितना मैं बोलूँगा उतना करोगे, तो आपकी स्पीड बढ़ने से कोई भी नहीं रोक सकता। दुनिया में कोई भी नहीं सिखाता आपको। जो क्लासेस आपकी होती है ना, जो आप जाके 500 रुपीज़ देते हो, 1200 देते हो, सिर्फ ये करने के लिए कि बच्चों स्टार्ट हो जाओ टेस्ट लगाना, इसकी फीस देते हो, जिसके मैं 59 रुपीज़ पर मंथ लेता हूँ, उसके आप देते हो 1200, 7000, 5000, जिसके 59 रुपीज़ की भी वैल्यू नहीं होती है, ठीक है। तो उसमें कुछ सिखाता नहीं है। मैं जो आपको सिखाऊंगा वो दुनिया में कोई सोच भी नहीं सकता सिखाने के लिए। तो आप ज्वाइन कर सकते हो की मासी 2.0 का फास्टेस्ट इंप्रूवमेंट कोर्स। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, भर भर के शेयर करो। सो थैंक यू सो मच।